हैप्पी विंटर्स। यस, विंटर का मौसम आ गया है, यानी कि ठंड का मौसम। और इस मौसम में कफ एंड कोल्ड बच्चों को बहुत ज़्यादा होता है, यानी कि सर्दी जुकाम। तो इसके लिए मेरे पास कुछ बहुत ही इफेक्टिव होम रेमेडी है। तो मैं आपके साथ ये शेयर करना चाहती हूँ होम रेमेडी, जो कि बहुत ही इफेक्टिव है और बहुत जल्दी से सर्दी जुकाम ठीक हो जाता है। तो मैंने यहाँ पे लिया है मस्टर्ड ऑयल, यानी कि सरसों का तेल 1 कप। और इसके साथ हमें चाहिए लहसुन की कलियां 5 से 6, अजवाइन 1 से 1.5 छोटा चम्मच, मेथी का दाना 1 छोटा चम्मच। तो मैंने यहाँ पे लहसुन की कलियां को क्रश कर लिया है और ये बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव होता है। ये सारे इंग्रेडिएंट्स जो हैं वो बहुत ही गर्म करते हैं। तो मैंने यहाँ पे लिया है सरसों का तेल और इसे गर्म होने के लिए चढ़ा दिया है। सरसों के तेल के प्रॉपर्टीज़, सरसों का तेल बहुत ही ज़्यादा गर्म होता है और विंटर्स में इसे मसाज करने से बच्चों के लिए अच्छा होता है। तो मैंने क्रश किए हुए जो लहसुन थे उसे इसमें डाल दिया है और इसमें मेथी के दाने और अजवाइन भी हम इसमें ऐड कर देंगे और इन्हें लो फ्लेम में हमें कुक होने देना है। तो इस वीडियो के एंड में मैं आपको ये भी बताऊंगी कि हमें क्या नहीं करना है और इस तेल को कब यूज़ नहीं करना है। तो इस वीडियो को आप पूरा देखते रहें। तो इसे हमें तब तक कुक करना है जब तक जो लहसुन है वो गोल्डन ब्राउन कलर के ना हो जाए। जस्ट इसे लो फ्लेम में छोड़ दिया और वो धीरे धीरे कुक होता रहेगा। इस ऑयल से मालिश करें बच्चों के चेस्ट पे, लेग्स में एंड बैक पे, जो कि काफ़ी इफ़ेक्टिव होता है वहाँ यूज़ करना। एंड अदरवाइज़ आप फुल बॉडी मसाज कर सकते हैं इस तेल से। इट्स वेरी गुड ऑयल। तो ये ऑयल भी कम्प्लीटली हो चुका है कुक और इसे हमें बहुत ज़्यादा कुक नहीं करना है, अदरवाइज़ ये जो लहसुन की कलियाँ हैं वो जल जाएंगी। तो ये जब ठंडा हो जाए, गैस मैंने ऑफ़ कर दिया है और जब ये ठंडा हो जाए इसे हमें छान के बॉटल में भर के रख लेना है। जब भी आप इसे यूज़ करें इसे जस्ट हल्का सा वार्म करें और उसके बाद फिर इसे यूज़ करें। तो ये बहुत ही अच्छा होम रेमेडी है। इसे आप दिन में ज़रूर 2 बार यूज़ करें, मिनिमम 2 टाइम्स इन अ डे। तो ये इससे सर्दी जो है या जुकाम जो है वो बहुत जल्दी बच्चों का ठीक हो जाता है। तो इस तेल को यूज़ करने से पहले कुछ बातों का हमें ध्यान भी रखना है, जैसे कि ये तेल में मैंने लहसुन यूज़ किया है जो कि काफ़ी गर्म होता है और इसीलिए इस तेल से आप बच्चों के सर की मालिश ना करें, उसके लिए आप प्लेन तेल यूज़ करें। सेकेंडली, बच्चों को जब भी कोई न्यू तेल यूज़ करने जा रहे हैं, यानी कि अगर आपने पहले से कभी सरसों तेल यूज़ नहीं किया है तो उससे पहले आप बच्चों के ऊपर टेस्ट करके देख लें। अगर बच्चे को कोई साइड इफ़ेक्ट ना हो तो फिर आप कंप्लीट बॉडी मसाज इस तेल से कर सकते हैं। इट्स कम्प्लीटली सेफ और इससे बॉडी पेन भी बच्चों का ठीक होता है एंड गैस्ट्रिक प्रॉब्लम ऑल्सो, वो भी कम्प्लीटली रिलीफ मिलता है उन्हें। सो इट्स अ वेरी गुड टॉनिक ऑल्सो। अगर आपको मेरा आज का यह होम रेमेडी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें और अपने कमेंट्स मुझे लिखना ना भूलें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि आपको मिले नोटिफिकेशन सबसे पहले जब भी मैं कोई न्यू रेसिपी या न्यू वीडियोस अपलोड करूं। थैंक यू फॉर वॉचिंग।